सी इंग्लीश एमती एक लेटर जे कि इट गिव्स डिफरेंट प्रोनाउंसिएशन आम विभिन्न प्रकार प्रोनाउंसिएशन आ भितर पाइपर सो इट मे बी कॉल्ड बहुरूपी सी ए कैमेलियन सी जेमिति कैमेलियन स्किन गुड़ाक परिवेश अनुसार कलर चेंज करी जाए डिफरेंट सिचुएशन सी स्पेलिंग डिफरेंट होता है भारी मजा लगे इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी देखा सी कौटी कौन केमिति कहीं प्रोनाउंसिएशन होउछि। अच्छा ये मु तुमको गोटे चित्रटे देखी चित्रटा देख द्वितीय चित्र को देख। अच्छा प्रथम चित्र को सारे मत पढ़े सी फॉर एस ए सी फॉर कौन तुम जान सी फॉर कैट। अच्छा ये तुमको कहली पिले माने सी फॉर साइकेल। अच्छा आमको तो सारे एक कथा पढ़ी सी रु साइकेल सी रु कैट किंतु मनरे क्वेश्चन आसे सी रु साइकेल होउची स आसुची सी रु कैट आसुची क आसुची ताने सीटा ताने कौन गोटे क आउ सर मिश्रित जीव कि केतळे क हब केतळे स हब कहीं आम सार कौन से पचारि कि सारे सी रु जदि कैट हैला ताने सी वाई सी एल ई आमे कहीं ताने काइकेल न कहबू सी रु कैट सी वाई सी एल ई काइकेल कारण यहाँ है के रु काइकेल सेमती आ गोटे देख मु देखौची एपटे गोटे वृत्तटीए अच्छी एपटे गोटे काउटीए अच्छी। अच्छा वृत्त को कौन कहवा अच्छा सी ए टी कैट हैला सी आई आर सी एल ई कारिकल हैला तेणु सी ए टी कैट आउ सी आई सी आर ई कारिकल आगु कारिकल कहती कि ना आगु सर्कल कहती सेमिति सी वाई सी एल ई हैला साइकेल सी आर ओ डब्ल्यू स्रो साइकेल स्रो ना एटी क्रो होउची एटी सर्कल होउची सेटी कैट होउची सेटी साइकेल होउची एमिति होउची काहे कि आस देखिबा जानिबा बहुत मजा लगियो। एबे देख मु तुमको सी देखैली सी रु कौन हैला क हैला सी रु कौन हैला क्यू हैला आउ सी रे छक बसिला किछि हैला नै उच्चारण हैला नै सी रु च हैला ताल देखिल सीटा केते बहुरूपी एंडुओ च होउची क होउची स होउची कि होउची पुनी किछि भी उच्चारण हो नै नीरव रहि जाउची। फास्ट आमे सी रु आरंभ करिवा प्रथम प्रोनाउंसिएशन। अच्छा सी रु देख एबे स हैला ना अच्छा स है कि कौन हैला सिनेमा सीमेंट सर्कल सिंबल साइकेल। अच्छा एबे टिके मार्क करिवा सी परे कौन अच्छी आई अच्छी सी परे कौन अच्छी ई अच्छी सी परे कौन अच्छी आई अच्छी सी वाई अच्छी सी वाई अच्छी ताले आमे सिनेमा सीमेंट सर्कल सिंबल साइकेल नेले। अच्छा कौन जानिले ना सीटा कोठी आई पूर्व आसी कोठी ई पूर्व आसी कोठी वाई पूर्व आसी ताले स कोठी हब एबे आमे बाट पाईगले देख स कौटी हम से कहला जदि ई आई वाई पूर्व आसे ताले आमर ई आई वाई पूर्व थिले ई आई वाई पूर्व थिले ई आई वाई मन रहिबो ई आई वाई एई पूर्व सी थिले ताले कौन उच्चारण हब स उच्चारण हब लिखिदेला व्हेन सी कम्स बिफोर ई आई वाई ई लेटर पूर्वर आई लेटर पूर्वर वाई लेटर पूर्वर जदि सी आसी ताहले सेठी तुमे क न पढ़ी कि स पढ़िबो। क्लियर।
एबे जीवा द्वितीय सी र द्वितीय रूप से द्वितीय रूप कहला एहा क हब अच्छा कोठी क हब कट डक कम क्रो कैट अच्छा क्लास एबे देख सी यू अच्छी सी के अच्छी सी ओ अच्छी सी आर अच्छी सी ए अच्छी सी एल अच्छी अच्छा एबे देख यू पूर्वर सी अच्छी के पूर्वर सी अच्छी ओ पूर्वर सी अच्छी मुझे लिखि दउछि ताले एठी हमर कोन रहिला जे कि यू पूर्वरु सी रहिला के पूर्वरु सी रहिला एठी ओ पूर्वरु सी रहिला आर पूर्वरु सी रहिला ए पूर्वरु सी रहिला एल पूर्व एठी एल पूर्वरु सी रहिला एबे आको पिले माने मिसई दियो मिसई देकी शब्दटीए तयारी कर दियो मिसई देकी शब्दटे मु तयारी कर देली आर गोटे एक्रोनिम बाहर कर देली यूकोराल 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 ताने यूकोराल थिले क हब यूकोराल क एइस इ यू आई एइस यूकोराल क अच्छा ताले आमे एबे कोन मने रखिबा ना जदि यूकोराल थिबो ता पूर्वरु सी थिबो when सी comes before यूकोराल देख लिखाई पाइगल सूत्रटी when सी comes before यूकोराल comes before यू के ओ आर ए एल पूर्वरु जदि आसीबो ताले स उच्चारण न होई क उच्चारण हब अच्छा आको आमे जानिबा केमिति अच्छा तमे जदि डिक्शनरी देखिबो डिक्शनरी मध्ये जानि परिबो मु एबे डिक्शनरी रो उच्चारण तुमको टे कहि दउची तमे जानिबा पई क्लियर होई जिवो तमे जदि कैम्ब्रिज डिक्शनरी को जीव कैम्ब्रिज डिक्शनरी रे एटा जानछ केमते लिखाई दिबो कट कटटा कहला केमते लिखाई दिबो एमते लिखाई दिबो एटा छोट कट सेमिति डक जदि जके लिखाई दिबो केमते जानिछ एमते लिखाई दिबो डी एटा होची अ क डक हला सेमिति कम लिखाई दिबो लगी सी ओ कम के ओ एम कम सेमती कैट के एटा होजिया कैट एमती पाइबो तेणु आम डिक्शनरी रु तार ए ट्रांसक्रिप्शन चिन्ह गुड़ाक आम सब पाई जाती ए ट्रांसक्रिप्शन चिन्ह गुड़ाक एगुड़ा होची ध्वनि संकेत ये है स्पेलिंग ये है ध्वनि संकेत तेणु से कहब कि स हम आम डिक्शनरी ध्वनि संकेत रू पाई जावा मु करे तुमको डिक्शनरी ध्वनि संकेत लिखिदेली आ पूर्वरु आम जो स्लाइड टी देखी पूर्व स्लाइड कथा कही दउची पूर्व स्लाइड यहीटा देखी ना से पूर्व स्लाइड रे सेमिति तमे कौन होइतिबो जानते ना सिनेमाटा केमति लिखा होइतिबो सटा होची एया आई हैला एया सी न एटा होची अचिन्ह सिन्न मा मा एमति लिखा होइतिबो एटा होची कोन ध्वनि लिखन वा ध्वनि संकेत एटा कोडू पढ़िले डिक्शनरी सेमती सर्कलटा जानछ केमति लिखा जाइतिबो स जोटी अर उच्चारण थाए एटा होची अर उच्चारण सर्कल एटा हला क एटा हला अ एटा हला ल सर्कल एमती डिक्शनरी आमे उच्चारण पाइबा एबे आस देखिबा सी भी मध्य क्यू उच्चारण कराए सी रु आमे क्यू उच्चारण पाइबा केमिति देख प्रथम वर्ड रही वैक्यूम
ଭ୍ୟାକ୍ୟୁମ୍। ଆଚ୍ଛା ଏଇଟା କ୍ୟୁ କ୍ୟୁ ବୋଲି ଉଚ୍ଚାରଣ ହେଉଛି ବୋଲି ଆମେ ଜାଣିବା କେମିତି? ତାପରେ ଲେଖା ହେଇଛି CURE ଦେଖ CU ଏଇ ଯେଉଁ CU ଗୁଡ଼ିକ ଏଠାରେ କ୍ୟୁ ଉଚ୍ଚାରଣ ହୁଏ। ଉପରେ ଦେଖ ମୁଁ ଲେଖିଛି ଏଠାରେ କି ଉଚ୍ଚାରଣ ହେଲା, ଏଠାରେ କ୍ୟୁ ଉଚ୍ଚାରଣ ହେଲା। ଆଚ୍ଛା ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା ଆମେ ଡିକ୍ସନାରୀ କି ପଳେଇବା। ଡିକ୍ସନାରୀ କି ପଳେଇଲେ ଏଇ ଯେଉଁ ଭ୍ୟାକ୍ୟୁମ୍ ୱାର୍ଡଟା ଫୋନେଟିକରେ ଧ୍ୱନି ସଂକେତ ଆକାରରେ ଯେ କି କେମିତି ଲେଖା ହେଇଥିବ ଦେଖ। ଭ୍ୟାକ୍ୟୁମ୍ ଏମିତି ଲେଖା ହେଇଥିବ ଡିକ୍ସନାରୀରେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଏମିତି ଓଲଟା ଏକ ସିଧା ଏକ ମିଶେଇ ଦିଅ ଭ୍ୟାକ୍ୟୁ। ଆଚ୍ଛା ସରି ମୁଁ ତଳେ ଲେଖୁଛି ଭି ଓଲଟା ଏକ ସିଧା ଏକ ଭ୍ୟାକ୍ୟୁମ୍ କ ଆସିଲା, କ ଦେହରେ ୟୁ ଯୋଡ଼ି ହେଲା, এইটা ହେଲା ୟୁ, এইটা ହେଲା ମ ଭ୍ୟାକ୍ୟୁମ୍। ଆଚ୍ଛା ଇଂଲିଶରେ এইଟା ହେଉଛି ଇୟର ଧ୍ୱନି। ଆମର କନସୋନାଣ୍ଟ ସାଉଣ୍ଡ ଭିଡ଼ିଓ ଅଛି, ତମେ ଦେଖିଦେଲେ ଜାଣିଯିବ ଏଇଟା ହେଲା ଇୟର ଧ୍ୱନି। ଯଦି ଇୟ ପାଖରେ ଏମିତି ଲେଖିଦେଲେ ସେଇଟା କ'ଣ ହେଲା ନା ୟୁ ହେଲା। ତେଣୁ ଏଇଠି ଅତଏବ ଏଇଠି ସିଏ ୟୁ ଉଚ୍ଚାରଣ କରୁଛି। ସେମିତି ଏଇଟାକୁ ଆମେ ପଢ଼ିବା କ୍ୟୁଅର କ୍ୟୁ ଏମିତି। ଆଚ୍ଛା କ୍ୟୁଅର ଏଇଠି ଗୋଟେ ଅ ଆସିବ, କ୍ୟୁଅର କ'ଣ ହେଲା ରେ ଇଏ କ୍ୟୁଅର ହେଲା। ସେମିତି ଏଇଟା ହେଉଛି କ୍ୟୁକମ୍ବର ଏଇଠି କ ଆସିବ, ଏଇଠି ଅ ଆସିବ, MBAR এইটা হব কিউ ହେଲେ କେମିତି ହବ এইটা হব। এই କରରେ ଦୁଇଟା ବିନ୍ଦୁ କାହିଁକି ଦିଆଯାଏ? ଏଇ ୟୁ ଉଚ୍ଚାରଣ ଟିକେ ଲଙ୍ଗ ହବ। କ୍ୟୁକମ୍ବର ଭ୍ୟାକ୍ୟୁମ୍ କ୍ୟୁଅର କ୍ୟୁକମ୍ବର। ଏଠି ସି ର କି ଉଚ୍ଚାରଣ ହେଲା? କ୍ୟୁ ଉଚ୍ଚାରଣ ହେଲା। ଏବେ ଯିବା ସି ର ଚ ଉଚ୍ଚାରଣ। ବଢ଼ିଆ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଚ ଇଏ। ଆଚ୍ଛା ଚଟା ଇଂଲିଶରେ ଲେଖାଯାଏ କେମିତି ମୁଁ କହିଦେଉଛି। ଆର ୱାର୍ଡ଼ ଆସିଲା କିଏ? CHEAP CHIR CHAN। ପିଲାମାନେ ବେଳେ ବେଳେ ଭାରି ଅସୁବିଧାରେ ପଡ଼ନ୍ତି। ସାରେ ଏଇ ଯେଉଁ CH ଅଛି, CHକୁ ଆମେ ଚ ପଢ଼ିବୁ ନା କ ପଢ଼ିବୁ? ଦେଖିବା ନା ସ ପଢ଼ିବୁ? ଦେଖିବା କେମିତି କ'ଣ ହେଉଛି। ଆଚ୍ଛା ଆମେ ଏଇଠି ଦେଖେଇଦେଲି ଯେଉଁ ତୀର ଚିହ୍ନ ରେଫର କରୁଛି, ଏଇଟା ହେଉଛି ଚର ସଂକେତ। ଚଟା କେମିତି ଲେଖିବ? ଏମିତି ଟିଟେ ଦେବ, କରରେ ଗୋଟେ ଆଙ୍କୁଶି ବୁଲେଇ ଦେବ, ଆଙ୍କୁଶି ବୁଲେଇ ଦେଲେ ଏଇଟା ହେଲା ଚର ଧ୍ୱନି ସଂକେତ। ଆଚ୍ଛା ସେମିତି ହେବ କ'ଣ ହେବ? ଏଇଟା ଚରୁ ହେବ କ'ଣ ଲେଖିବ? ଚିପ୍ କେମିତି ଜାଣିଛ? ଡିକ୍ସନାରୀରେ ଲେଖାଯାଇଥିବ ଏମିତି ଦେଖିବ। ତାହେଲେ CI। ଆଚ୍ଛା ଚିପ୍। ତାହେଲେ ଏଇଠି ଦୁଇଟା ବିନ୍ଦୁ ଥିବ, ବିନ୍ଦୁ ହେଲେ ଯେଉଁ ଇଟା ଅଧିକ ଲଙ୍ଗ ସମୟ ଉଚ୍ଚାରଣ ହେବ। ସେମିତି ଚେୟର ଚ ଲେଖା ହେଇଥିବ, ଚ AOR এইটা এইটা ফোনেটিক সিম্বল সাউন্ড ট্রান্সক্রিপশন আমার ভিডিও ଅଛି, ମୁଁ লিঙ্ক ଦେଇଦେବି। তাহলে ইয়ে ହେଲା ସେମିତି ଚେନ୍। ତାହେଲେ ଆମେ ଜାଣିଲେ କେମିତି CH ଚ ହେବ, ଆମେ ଡିକ୍ସନାରୀରୁ ଏକଥା ଜାଣିଲେ। ଏବେ ଦେଖିବା ମିକ୍ସଡ। ସି ସ ହେଇଯିବ, କ ହେଇଯିବ, ଚ ହେଇଯିବ। କେଉଁ କମ୍ବିନେସନରେ କ'ଣ ହେଉଛି ଆସ ଦେଖିବା। ଆମେ ଏବେ 1 ନମ୍ବର କମ୍ବିନେସନ୍ ନେବା। 1 ନମ୍ବର କମ୍ବିନେସନ୍ କ'ଣ? CH। ଆଚ୍ଛା CH ଦେଖିବା କ'ଣ ହେବ? CH ସ ହେବ। କେମିତି ଜାଣିବା? ଡିକ୍ସନାରୀରୁ ଜାଣିବା। ଆଚ୍ଛା ଏଠି କ'ଣ ଲେଖିଲି ମୁଁ? ମସିନ୍। କ'ଣ ଲେଖିନି? କ୍ୟାସ୍। କ'ଣ ଲେଖିଲି? ସେଫ୍। ଆଚ୍ଛା ତମେ ଯଦି ଡିକ୍ସନାରୀରେ ଯିବ, ଡିକ୍ସନାରୀରେ ଜାଣିଛ ଏଇଟା କେମିତି ଲେଖା ହେଇଥିବ? এইটি ଦେଖ ମୁଁ ଧ୍ୱନି ସିମ୍ବଲ ନେଇଯାଉଛି। ମସିନ୍ এইটা ম,
इटा म कही बारंबार मसी। अच्छा सटा जानिच केमिति लिखा होइथिबो एठी एठी होउची तालबेस तालबेसटा एइभଳିଆ खाली आंकुष्टे मसीन। अच्छा सी एइटा दीर्घ ई माने लंबे की उच्चारण हो मशीन एन ताले कौन है शेष ई उच्चारण कौन लेटर हम ना एटा साइलेंट ही कहुए तान ये है कौन मशीन तान कौन जानली डिक्शनरी जानली तान एटा कौन है एटा स है च है नहीं कि क है नहीं सेमती सीए कौन हम सीए आमर एटा हम क है कैश कैश सेमिति एइटा हम सीएचे तमें चे पढ़ुव तुम पढ़ एटा कहीदेमी चेपे चेपे कहीदेने भूल तेणु आकु कौन कह आकु कह सेफे तेणु डिक्शनरी केमती लिखाई एमती लिखाई सेफे एइटा कहार चिन्ह एइटा सर चिन्ह ताले सेफ मशीन कैश सेफ ताले एठी सीएचे स है। पुणी देखिबा आमर सीएच कॉम्बिनेशन सीएच कॉम्बिनेशन ला सेकेंड आसीगला सेकेंड रे कि आसीगला ना सीएच हम क। अच्छा कौन ना आम एटा को एच पढ़िबा ना ए के पढ़िबा सेमिति केमिकल पढ़िबा ना केमिकल पढ़िबा सेमिति स्कीम पढ़िबा ना सिम पढ़िबा ताने आमे आकु कौन करती डिक्शनरी को फॉलो करती डिक्शनरी को फॉलो कले डिक्शनरी देखती एटा कौन अच्छी एटा अच्छी एक केमिति लिखाई एटा हला ए र चिन्ह एटा हला आई र चिन्ह एक हेडेक स्टोमक टुथवेक ए जो एक एक सेमिति आकु कौन पढ़िबा केमिकल एटा एटा हेतिबो कौन क तमे जदि जीव डिक्शनरी की डिक्शनरी देखिबो एटा केमिति लिखाई केमिकल टा क आगे लिखाई एटा ए के मी तापरे क अ केमिकल हला ताले आकु डिक्शनरी आमे पाई जिबा। अच्छा आउ गोटे कथा भी तुम्हें मन रखि था सीएच विभिन्न कंट्री रे आर उच्चारण भिन्न भिन्न प्रकार रही तमर ग्रीक वाला सीएच को क कहती है ब्रिटिश वाला सीएच को च उच्चारण करती आ फ्रेंच वाला सीएच को स उच्चारण करती जेहेतु ये समस्त भाषार लैंग्वेज डिक्शनरी से जहाँ उच्चारण होती से उच्चारण को सीधा आणिक लिखी तेणु तलटा भी सेमती आम ट्रांसक्राइब करवा यही जो पद्धति लिखिली एटा ध्वनि पद्धति ध्वनि लिखन पद्धति डिक्शनरी दीटा जिनस तुम पाइब स्पेलिंग पाइब ध्वनि लिखन पाइब मीनिंग पाइब तीनटा जिनस एबे से सी र आउ गोटे कॉम्बिनेशन देखिबा सीएच एठी आसीबो च ताने च उच्चारण हम ताले च उच्चारण हेले एग्जांपल देखो आमे चेयर पढ़ंती सेमिति चीप पढ़ंती सेमिति मैच पढ़ंती आकु भी सेमिति तमे जदी फोनेटिक सिंबल ले लिखियो मु जोटा ट्रांसक्रिप्शन कहउथली चेयर च तो एमिति मु कहि देलेनी चे एकारे तापरे अ तापरे आर चेयर सेमिति एटा हला चीप एटा हला मैच तमे निजे ट्रांसक्राइब कर डिक्शनरी देख जदि जानि न होची ट्रांसक्राइब ध्वनि केमति लिखंती हमर वीडियो अछि मु लिंक भी दे देबी ताले एठी आमे जानिले ताले सीएच एठी कोन हला एठी च उच्चारण हला
ताले मु तीनटा जिनस कहीकि आसिली सी एच स उच्चारण होईची सी एच क उच्चारण होईची सी एच च उच्चारण होईची पुणी मु कहली सी एच क उच्चारण कोठी हुए ना ग्रीक माने साधारणतः वा ग्रीस देश रे साधारणतः से माने क उच्चारण करती सी एच को एवं ब्रिटिश वाला कौन करती ना ब्रिटिश वाला सी एच को च उच्चारण करती स फ्रेंच वाला स उच्चारण करती एबे आम देखिबा सी साइलेंट रहे कोठी उच्चारण हुएनी मसल साइंस सीजर्स देख जो नाली सी रेड लेटर सी गुड़ाक अच्छी से गुड़ाक आदौ उच्चारण होनी तेणु उच्चारण न होथिबारु आकु आमे कौन कहती आकु आमे कहती साइलेंट सी तमे सी काटी देकी लिखुन ठीक आसीबो मसल हो जाउची डिक्शनरी देखिव एटा साइनिस होइतिले एस आई लेखाई सी उच्चारण नथिबो सीजर होइतिले एस आई लेखाई तेणु एगुड़िक सी उच्चारण हो नाही एठारे सी हैला साइलेंट सी कोठी उच्चारण होउची कोठी उच्चारण होउनी कोठी क स च भी हो जाउची ताले ये प्रकृत रे भारी चमत्कार सी अद्भुत सी वर्तमान देखिवा से कुछ सी रो भी अन्य वर्ड परी एक्सेप्शन अच्छी एवं आधारे मिक्स्ड प्रोनाउंसिएशन भी अच्छी अच्छा एक्सेप्शन आउ समस्त मिक्स्ड प्रोनाउंसिएशन कोठी अच्छी से गुडी को आमे देखिबा देख मु जोड़ाक अंडरलाइन करची तमे से गुडाक टिके देख अच्छा वर्तमान एइटी अच्छी प्रथमटा तमे कौन पढ़िबो टिके पढ़िल बहुत पिला आकु पढ़ती आर्ची आर्किटेक्चर ना एटा आर्किटेक्चर नुहे आर्की डिक्शनरी केमती लगाई एटा हला आ र से उच्चारण दे नथिबो के लिखिथिबो तापर लिखि देइथिबो आई आर्की टे एटा हला टी ए टे तापर लिखिथिबो क टेक च तो जानछ एमती तापर लिखिथिबो अ लास्ट को आर आर्किटेक्चर तार मु डिक्शनरी रु पाइली एटा आर्किटेक्चर नुहे आर्किटेक्चर सेमिति एठी देखिबो एइटा पीटा उच्चारण हबो नहीं एइटा हबो साई एइटा देखो क आसिला साई किया ट्रिक ये लास्ट को सी थी ना क उच्चारण हला अच्छा एइटा को देखि पढ़िल कौन पढ़िबो एइटा हला स कारण ई पूर्वरु सी थिले स एइटा स एइटा ताले कौन कहल क देखल एटी मिक्सड हे गला गोटे सी क गोटे सी च ताने आख एइटा को पढ़िबो एक्सेस डिक्शनरी भी तार सेमती ट्रांसक्रिप्शन पाई जीव अच्छा एबे एइटा को पढ़ कौन देखिया तमे कहबो निश्चय आमे एइटा को कहबा सेल्ट ना एइटा एक्सेप्शन केल्ट हैला सेमिति एइटा हबो देख क एइटा हला क कन एइटा हला स ताले एठी क अछि आउ स भी अछि कंसील ये हला मिक्स्ड एइटी हमर सी रो प्रोनाउंसिएशन शेष हला जदि वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब लाइक कर और परवर्ती नोटिफिकेशन पाइबा पई अपेक्षा कर रहउची नमस्ते धन्यवाद।